Assalamualaikum and welcome to the world of Nestle Nesvita. Nestle Nesvita lekar aaya hai ek aisa platform jo younger ambitious ladkiyon ko deta hai wo inner strength and support jinse wo apne goals ko reality mein badal sake. Today, I'm proud to present to you yet another episode of Nesvita Woman of Strength. Hamari aaj ki Nesvita Woman of Strength ka goal hai ek fiction writer banna. Hamari Nesvita Woman of Strength ke goal ko complement karne ke liye hamare har show ki ek theme hua karti hai. Hamare aaj ke show ki theme hai intellect. Intellect mind ki ek aisi quality hoti hai jo hame cheeze sochne samajhne mein aur unko behtar banane mein bahut madad karti hai. But before we call upon today's Nesvita Woman of Strength, unke saath apni success story share karne ke liye aur unko encourage karne ke liye, aaj hamare saath hai ek aisi amazing personality jinki achievements unke USA mein Artistic Discovery of the Year award lene se shuru hoti hain. Recipient of 4 British awards on her programs on health, recipient of Best Presenter award on Pakistan Television, Pakistan 2010 award for excellence for culture, a fellow of Lead International. Ms. Baig is Pakistan's first woman hot air balloonist, the skydiver, mountaineer, artist and broadcaster. She's widely traveled and speaks multiple languages. Pioneer of sound and light shows in Pakistan, please welcome Huma Baig. Welcome to your show. Thank you. Thank you for taking out time and coming on our show. Lady, my pleasure. अच्छा ये बताएं कि आपने television programs host किए हैं, documentaries बनाई हैं और भी बड़ा कुछ किया है, ये सारे काम आपने कैसे किए? अच्छा मैंने to be honest शुरू किया था from live television, which was the worst one because इन्होंने मुझे कहते हैं ना कि learning curve के लिए गुंजाइश ही नहीं छोड़ी थी. बिल्कुल. And I didn't actually present it. They said कि आप I did a children's program, उसमें बच्चों के लिए मैं आर्ट्स को इंट्रोड्यूस कराती थी. सही. तो फिर वो कहते थे अच्छा आप अपने सेट्स भी खुद बना लें और ये जो आर्ट वर्क है वो भी खुद बना लें. तो इन माय फर्स्ट एक्सपीरियंस उसके बाद बिकॉज आई ट्रूली एंजॉयड इट तो फिर मैं इंग्लैंड चली गई, वहाँ मैंने ट्रेनिंग ली. उस कॉन्फिडेंस के साथ मैंने केम बैक टू पाकिस्तान. तो फिर सेरेंडिप वॉज बॉर्न. सेरेंडिप इज द कंपनी जो आजकल जिसके थ्रू हम काफ़ी प्रोग्रामिंग करते हैं और हमारे पास पाकिस्तान की सबसे बड़ी अब डेवलपमेंटल लाइब्रेरी बन गई है जिसमें एवरीथिंग फ्रॉम वुमेन्स राइट्स, पॉवर्टी एलिविएशन, ये जो अब क्लाइमेट चेंज की इश्यूज हैं, इन सब चीज़ों को हम एड्रेस करते हैं. प्लीज वेलकम टुडेज नेस्वीता वुमन ऑफ स्ट्रेंथ ज़ीरक नुमानी. How are you doing today, Zira? I'm very well. How are you? I'm all right. Thank you very much. ये बताएं कि Nesvita Woman of Strength बनने के बाद, what is the one message you want to give out to all the other girls? I just want to say that you know everybody should have a goal in life because ऐसे आप बिल्कुल aimless life तो जीना जो है बिल्कुल ज़िया है life का भी. और मतलब क्यों आए फिर आप इस दुनिया में? So you have a everybody has a mission and they should have a mission. They should work hard to achieve it. Absolutely. So your goal is to become a writer, fiction writer. Right. So कैसे सोचा? What motivated you? What किसी author की कोई लिखी हुई किताब या just you know when I look at the world and by profession I'm an architect. So wo ek artist hote hain to uske andar ye hota hai ki you observe things very closely. To phir har cheez ko jab aap andar sochte hain to usko ek bahar nikalne ka outlet hona chahiye. That's just how I started writing for these aur was a lot little things that I see wo inspire karti hain to likhti hu. Bilkul, that's brilliant yaar. Achi yahan pe samne aapke baithi hui hai Huma Baig, aap inse kya puchna chahenge? आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपने इंटेलेक्ट को डेवलप करने के लिए क्या करती हैं, मतलब किस तरह से, हाउ डू यू नर्चर इट? इंटेलेक्चुअल चीज़ को इंसान साइकोलॉजिकली या कॉन्शियसली ग्रूम नहीं करता है. मैं टू बी ऑनेस्ट मैं इंटरनेट की अब एडिक्ट हो गई हूँ. एक तो ज़माना था ना किताब पढ़ो किताब, मैं अपने बच्चों को ये कहती हूँ पढ़ो पढ़ो पढ़ो. अगर किसी ने अपना वाकई दिमाग होन इन करना है और डिवेलप करना है तो किताबें पढ़ें. और मेरी एज में आके आप इंटरनेट के ऊपर ज़्यादा वक्त लगा सकते हैं. बट ऑन एंड ऑफ आई एम पार्ट ऑफ सम इंटरनेशनल फेलोशिप्स. तो ये जो मेरा लीड इंटरनेशनल है, इट्स माय फेलोशिप ऑफ एनवायरनमेंट एंड डेवलपमेंट. फिर इटली में मेरा एक और फेलोशिप है ग्रीन अकॉर्ड का. अमेरिका में अभी आई वाज सिलेक्टेड फॉर अनदर स्कॉलरशिप दुनेला मेडल्स की. ऑल दीज आर एक्चुअली अपॉर्चुनिटीज़ जहाँ पर आपको मौका मिलता है दुनिया में. आपकी उम्र के और लोग आते हैं, डिफरेंट फील्ड से आते हैं, फिर आपके साथ इंटरेक्ट करते हैं और आप साथ साथ नई चीज़ें सीखते हैं, नए सोच के तरीके सीखते हैं
और उससे आपको वाकई दिल चाहता है कि आप अपने कल्चर को रिफ्लेक्ट करें, तो आप अपने कल्चर को दोबारा से रिफ्रेश होके पढ़ते हैं. ये नहीं है कि कॉलेज खत्म हुआ तो अब आपकी लर्निंग खत्म हो गई. जी बिल्कुल सही. जीरा की मेंटर बनने के लिए और उन्हें गाइड करने के लिए वी हैव विद अस 3-time प्रेसिडेंट बेस्ट बुक अवार्ड की विनर, बच्चों के लिए 40 से ज्यादा किताबों की ऑथर और बेशुमार खूबसूरत और मीनिंगफुल ड्रामों की राइटर इमराना मकसूद. आपने बेशुमार चीजें लिखी हैं, लेकिन ये बताइए कि आपने राइटिंग इतनी देर से क्यों शुरू की? शिकायत कर रही हो? बिल्कुल कर रही हूँ. मुझसे पूछो कि मैं कहाँ से गुजरी थी. मैंने लिटरली पहली बार जो स्टेप लिया है जब मेरा पोता पहला हो चुका था. अब मैं 6 बच्चों की दादी नानी हूँ माशाल्लाह. और मेरी स्ट्रेंथ, मेरी एक बहन भी है आमरा, उसका नाम है. मैंने जब ये टीवी का काम शुरू किया, फिर मैंने कहा तुम मेरे साथ रहो, क्योंकि हम दोनों ने किताबें जब लिखना शुरू की, उसने कहीं और से और मैंने कहीं और से, तो हम लोग किताबों में खैर इन्वॉल्व हो गए. हम समझ रहे थे हमारा यही काम है. लेकिन एक दिन पता चला कि जब कोई किसी ने आके कहा कि आप हमारे लिए ड्रामा लिखें, तो मैंने कहा कि अच्छा. मैंने फिर अनवर से इजाज़त नहीं ली. यहाँ मैंने अपनी ताकत दिखाई कि हाँ, कि किसी वक्त मुझे अपनी ताकत इस्तेमाल करना है. तो मुझे ये पता था कि मुझे लिखना है. तो मैंने आमराज कहा कि आमरा ये काम हम दोनों मिलके करेंगे, किताबें तो हम अलग अलग करते हैं. तो वो भी बहुत सी बच्चों का काम वो भी करती है, मैं भी करती हूँ. मेरा इनफैक्ट कमिटमेंट बच्चों से ही है, लेकिन बच्चों के लिए कोई पैसा खर्च करना नहीं चाहता, कोई चैनल नहीं खर्च करना चाहता, कोई पब्लिशर नहीं खर्च करना चाहता, तो वो काम दबा दबा रहता है. अच्छा इमरान, आपका ये जीरक हमारी नेस्वीता वुमन ऑफ स्ट्रेंथ है आज, और इनका गोल है एक राइटर बनना. व्हाट इज दैट फर्स्ट पीस ऑफ एडवाइस जो आप इनको देना चाहती हैं? मैं एक बात बताऊं जीरक, कि कभी भी लर्न करना नहीं छोड़ना चाहिए. और लिखने का जहाँ तक ताल्लुक है, आपको लिखना जब आता है जब आप पढ़ते हैं. इंग्लैंड के एक जू में, वो जो पहले बहुत अच्छा हुआ करता था जू, तो मैं अपने बच्चों को लेके गई, तो मैंने देखा कि स्कूल के बच्चे घूम रहे हैं, सबके हाथ में एक एक कागज़ और पेंसिल है, और सब कुछ कुछ ज़्यादातर उल्टे हाथ से लिखते हैं वहाँ. तो वो ज़्यादा हर बच्चा कुछ ना कुछ लिख रहा है. मैंने ऐसी, मुझे आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, मैंने एक की लिख के देखा. एक लफ्ज़ भी सही नहीं लिखा था, एक स्पेलिंग भी सही नहीं थी, बट आई कुड अंडरस्टैंड व्हाट ही वाज राइटिंग. ठीक है, बिकॉज ही वाज एक्सप्रेसिंग हिमसेल्फ, दैट वाज इनफ फॉर द टीचर. तो मैंने सोचा कि ये, उस दिन मुझे समझ में आया कि इनको लैंग्वेज बोलना आती है, लिखना अभी नहीं आता है. अच्छा जीरक, आपके सामने आपकी मेंटर बैठी हुई हैं, क्या सवाल पूछना चाहेंगे आप उनसे? सबसे पहले तो मैं इम्पोर्टेंट सब सवाल के मतलब बेहतर लिखने के लिए आपके ख्याल में मुझे क्या कोई एक्सरसाइज ऐसी या क्या मुझे करना चाहिए जिससे मैं बेहतर लिख पाऊँ? जीरक, एक दफ़ा मुझसे किसी ने पूछा था क्या लिखना कोई साइंस है. लेकिन नहीं, कोई एक्सरसाइज है नहीं. लिखना तुम्हारे अंदर है. ये एक्सरसाइज, इसको तुम इस तरह कह सकते हो कि तुम लिखे जाओ लिखे जाओ. जो मेरे साथ हो गया है, जब तक कलम हाथ में ना आए थॉट नहीं आता. अच्छा. हाँ, तो आपको हाथ में कलम होना ज़रूरी है थॉट आने के लिए. अच्छा, आप क्या है? तुम कहोगे नहीं मैं तो कंप्यूटर पे लिखती हूँ, तो तुम्हारे आगे कीबोर्ड होना ज़रूरी है. तो वॉट एवर इज़ ईजी विद यू और वॉट एवर इज़ गुड फॉर यू, वो तुम्हारे ऊपर है. लेकिन जिस तरह भी तुम अपना थॉट लाना चाहो, तो वो एक ज़रूरी. और दूसरी बात यह है कि जितना पढ़ोगी उतना तुम्हारे अंदर रिजर्व में जाता रहेगा. कहीं ना कहीं, जैसे कहते हैं ना कि बच्चा 5 साल का जब होता है तो माँ बाप की ट्रेनिंग ख़त्म हो चुकी होती है. तो वो उसी तरह से हमारा जो दिमाग है वो एक रिज़र्व में चीज़ें रखता रहता है. देखो, मैं जब बच्चों वाली हो गई तो सोहेल राणा का प्रोग्राम आता था, लेकिन मैंने ये सीखा कि गाने से हर चीज़ सिखाई जा सकती. मैंने इस्लामी महीने गाने से सीखे. मैं तो नहीं जानती थी पहले, तो मैंने गाने से, और मैं गाने याद करती हूँ वहीं से, थ्रू आउट जाती हूँ और मुझे मुहर्रम सफ़र रबी अव्वल याद आता है. इंटेलेक्चुअल्स, राइटर्स और पोइट्स किसी भी कौम का दिमाग होते हैं. उनका लिखा हुआ एक एक लफ्ज़ हम पर असर छोड़ जाता है. हमारे गोल्स चाहे कुछ भी हो, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हमारे रास्ते को आसान और मीनिंगफुल बनाता है. आप हमारा वेब एड्रेस नोट कर लीजिए जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आ रहा है. आप कभी भी हमारे एपिसोड उस पर देख सकते हैं. अब मैं रिक्वेस्ट करूँगी जीरक आपसे, आप इस पर अपना गोल लिखें और अपनी मेंटर से इंडोर्स कराएं. हमेशा हमारे हो जज्बे जवान, हर कदम
time.